Hello, what is up, guys? Welcome back to another video. My name is Arush, as you all know, and welcome to Adiyuk Technical. लॉकडाउन का टाइम है. आई एम अंडरस्टैंडिंग दैट लोगों के पास धन की भी कमी हो रही है, बट कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पीसी के लिए उन्होंने जमा करके रखा हुआ है एंड एवरीथिंग इज़ बीन डन. तो उनके लिए है ये वीडियो. और मतलब जिनको पीसी बिल्ड आगे भी जाकर करना है तो वो भी इसको मतलब यूज़ कर सकते हैं. एंड द थिंग इज़ कि एक स्पेसिफिक बजट पर मैं ये बिल्ड करने वाला हूँ. ना 1 रुपया ज़्यादा खर्च करूँगा, ना 1 रुपया कम. 1,20,000 है मेरा बजट इस पीसी बिल्ड करने का. तो नाउ आई एम गोइंग टू ब्राउज डिफरेंट वेबसाइट्स. वहाँ पे मुझे कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं, किस तरीके के प्रोडक्ट्स मिलते हैं, उस सब चीज़ों को मैं रिकॉर्ड करके आप लोगों को बताऊंगा. एंड आई विल बी टेलिंग कि अगर आप ये स्पेसिफिक पार्ट्स लगाते हो तो आपका जो पीसी की परफॉर्मेंस एंड पीसी का बिल्ड एंड पीसी की एस्थेटिक्स जो होने वाली है वो बहुत ही टॉप ऑफ द लाइन है. तो इसमें सीपीयू होगा, मॉनिटर होगा, कीबोर्ड होगा, माउस होगा, एंड एवरीथिंग विल बी कवर्ड फॉर योर गेमिंग प्लस स्ट्रीमिंग पीसी. ठीक है, तो देखते हैं 1,20,000 अगर मैं खर्च करूँगा तो मैं कितना सही पीसी बना सकता हूँ इन 2020 ड्यूरिंग लॉकडाउन. और लॉकडाउन खुलने के बाद अगर प्राइसेस कम होती हैं तो आप इससे भी बेटर पार्ट्स उसमें डाल सकते हो या पैसे अपने बचा सकते हो. तो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, एज आई ऑलवेज से, लेट्स मूव ऑन टू दी टॉपिक. तो गाइज, Amazon इज़ वन ऑफ द साइट्स जहाँ पे मुझे जो है मतलब ठीक लगते हैं पीसी पार्ट्स. अगर आपको स्कैवेंज करने हैं, मतलब ढूंढने हैं और इस तरह की चीज़ें करनी है तो यू कैन गो ऑन Amazon. और Amazon पे सबसे अच्छा इंटेल का प्रोसेसर इस टाइम पे i9 9900K है. तो देखते हैं कि क्या प्राइस चल रही है 9900K की. एंड माई गॉड, इट्स 60,080 रुपीज़ फॉर i9. तो मेरा बजट जो है वो 1,20,000 है और उस 1,20,000 में 60,000 तो हमारा सिर्फ प्रोसेसर में चला जाएगा. तो आई डोंट थिंक कि हमें i9 लगा पाऊंगा मैं इस टाइम पे, जो कि मेरे हिसाब से 8 या 9 हज़ार रुपये इस टाइम बढ़ा हुआ है. तो i7 अगर हम लोग लेते हैं तो i7 इंटेल का 9 जनरेशन है, वो 9700K है. ठीक है, जो कि 4.9 गीगाहर्ट्ज़ तक बूस्ट करता है. तो अब यहाँ पे i7 अनलॉक्ड हम लोग ले सकते हैं. तो व्हाट वी कैन डू इज वी कैन गो विद दिस, वी आर एडिंग इट टू द कार्ट. एंड मेरे कुछ आइटम्स पड़े हैं जो कि मैं डिलीट करता हूँ और उसके बाद आपको आता हूँ यहाँ पे दिखाता हूँ. तो व्हाट आई वाज गोइंग टू बाय वाज, यहाँ पे मेरे कुछ आइटम जो पड़े हुए हैं, कैनन वगैरह की चीज़ें मैं देख रहा था थोड़ी सी, तो वो पड़ी हुई है. ठीक है, तो अब इंटेल का यहाँ पे मैं जो मदरबोर्ड यूज़ करने वाला हूँ वो ऑफकोर्स मैं इसके साथ Z390 गेमिंग मदरबोर्ड ही यूज़ करूँगा. एंड उस गेमिंग मदरबोर्ड में व्हाट वी कैन डू इज़ वी कैन गो विद द MSI वन, बिकॉज वो चीप पड़ रहा है और 13,500 के अराउंड पड़ रहा है. एंड व्हाट वी कैन डू इज़ यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इसमें पोर्ट्स हम लोग को जो मिल रहे हैं वो कितने सही मिल रहे हैं. हम लोग को 4 रैम स्लॉट्स मिलेंगे. यहाँ पे हमको 2 मतलब सपोर्ट मिलेगा हम लोग को PCI एक्सप्रेस स्लॉट्स का. यहाँ पे मिनी PCI स्लॉट्स भी हैं हमारे पास और M.2 का भी इसमें पोर्ट हम लोग को मिल रहा है. एंड इट्स Z390 चिपसेट मदरबोर्ड और LG 1151. तो ये अच्छा मदरबोर्ड लग रहा है मेरे को, A Pro. एंड व्हाट आई कैन डू इज आई कैन इवन गो विद द MSI गेमिंग प्लस, बट वो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा हमको. तो बस यहाँ पे एक ही दिक्कत है, यहाँ पे हीट सिंक वगैरह भी है. बस एक दिक्कत मेरे को जो लग रही है इसमें, अगर हो सकती है तो हो सकती है, वरना यहाँ पे हम लोग को मैं देख रहा हूँ कि वी आर गेटिंग एक्चुअली 2 M.2 स्लॉट्स. तो यार काफ़ी सही ऑप्शन है. 13,500 रुपये में यू आर गेटिंग अ वेरी गुड ऑप्शन. तो ये वाला मदरबोर्ड मैं चूज़ करूँगा. एंड नाउ वी आर एट 50,500 रुपीज़ ले लेते हैं राउंड ऑफ करके इसको. नाउ वी आर लेफ्ट विद रैम. तो जो रैम मैं जा रहा हूँ वो 16 GB DDR4 रैम जा रहा हूँ. ठीक है, और इंटेल के CPUs में वैसे इतना कोई फ़र्क पड़ता नहीं है. तो व्हाट आई विल बी डूइंग इज़ कि आई विल बी गोइंग विद 3000 मेगाहर्ट्ज़ रैम. आपके पास अगर बजट ज़्यादा हो 1,20,000 से तो आप उसके ऊपर वाली रैम पे भी जा सकते हो, 3600 या 4200 मेगाहर्ट्ज़. बट व्हाट आई थिंक इज़ कि ये जो मदरबोर्ड है हमारा वो सपोर्ट नहीं करता है इसके ऊपर की रैम को. तो यहाँ पे अगर हम लोग देख लें तो 4400 मेगाहर्ट्ज़ की रैम तो ही सपोर्ट कर लेता है, उसी तक के तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग ले जा सकते हैं. बट आई विल बी गोइंग विद 3000 मेगाहर्ट्ज़ सिंगल स्टिक. वो इसलिए क्योंकि ये सिर्फ डुअल चैनल मदरबोर्ड है. तो 16 GB की एक लगा रहे हैं, बाद में आप जब अपग्रेड करोगे तो यहाँ पे आप डुअल चैनल में 16 GB की एक और किट लगा सकते हो. तो उससे आपकी 32 GB डुअल चैनल चलेगी. और अगर हम यहाँ पे 8 GB की 2 लगाते हैं तो 16 GB होती है. और आगे जाके जब आप अपग्रेड करते हैं तो भी वो सिर्फ डुअल चैनल पे ही चलता है, क्वाड चैनल सपोर्ट नहीं मिलता. तो डुअल चैनल यूज़ करने के लिए राइट नाउ आई एम गोइंग विद
16 GB रैम, ठीक है, 16 GB रैम है, Corsair Vengeance LPX वाली रैम है। इसके अलावा आप AS की भी जा सकते हो, G-Skill Ripjaws की भी अगर आपको मिले तो आप जा सकते हो, बट राइट नाउ व्हाट आई एम हैविंग इज दिस रैम। ओके, तो हम लोग यहाँ पे अमेजोन पे यानी 56,000 हम लोग का बजट हो गया। नाउ वी आर लेफ्ट विद अ ग्राफिक कार्ड, जो कि हमारी मेन चीज़ है। तो द ग्राफिक कार्ड दैट आई विल बी लुकिंग फॉर इज अ 2060 NVIDIA 2060 ग्राफिक कार्ड, एंड दैट इज ट्विन इनो की तरफ से मिल रहा है हम लोग को 27,000 का। जोटैक का एम्प एडिशन है हमारा 30,000 का, एंड आई वुड लाइक टू से कि हमारा बजट अभी 50,000 बना हुआ है। तो व्हाट वी कैन डू इज वी कैन गो विद द गैलेक्स वेरिएंट, जो कि 26,500 का मिल रहा है हम लोगों को, एंड DVI-D पोर्ट है, HDMI पोर्ट है, एंड व्हाट आई एम थिंकिंग इज की 12x2 6GB ग्राफिक कार्ड। लेट अस चेक आउट द स्पेक्स। सबसे पहले स्पेक्स देख लेते हैं। बिल्ड क्वालिटी इनो के कार्ड्स की बिल्कुल अच्छी नहीं है। मैं 1660 यूज़ करता हूँ अपने कंप्यूटर में, बहुत बेकार क्वालिटी आती है, एंड दिस इज़ व्हाट आई एम थिंकिंग कि इस तरीके से मैं देख सकता हूँ। तो द ग्राफिक कार्ड इज लुकिंग गुड, इट इज RTX कार्ड, रे ट्रेसिंग वगैरह आपको मिलेगी, एंड द पोर्ट्स दैट यू आर गेटिंग इज HDMI पोर्ट एंड 3DP पोर्ट्स, तो कोई इशू नहीं है, हर चीज़ आपको इसमें मिल रही है। तो इन माय ओपिनियन आप इसके साथ भी जा सकते हो, और अगर आपको थोड़ा सा बजट और कम करना है तो आप गैलेक्स वाले के साथ भी जा सकते हो, एंड इफ़ यू आर हैविंग अ वेरी गुड बजट तो आप 2060 फॉर 30,600 आई डोंट थिंक सो, क्योंकि 2070 अगर अवेलेबल है, 2070 इज अवेलेबल फॉर 40,000, तो आप 10,000 ज़्यादा एक्सपेंड करो और 2070 के ऊपर जाओ, ठीक है। तो 2060 अगर ले रहे हो तो ये वाला ले सकते हो आप, अच्छा कार्ड मेरे को है, मैं 1660 यूज़ कर रहा हूँ, मुझे प्रॉब्लम कोई नहीं आई है, बट थोड़ा बहुत बिल्ड क्वालिटी वगैरह अगर आप लोग देखो ना, इतना प्रीमियम नहीं दिखता है वो देखने में, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो नाउ वी आर लेफ्ट विद वेरी लिमिटेड आइटम्स, ओके। तो अब अपने को क्या करना है, अपने को खरीदना है एक पावर सप्लाई। तो अपने को जो पावर सप्लाई चाहिए वो 650 वाट पावर सप्लाई अपने को अपने कंप्यूटर्स में लगानी है, एंड एंटक VP 550 वाट इज़ अवेलेबल फॉर 3200, जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ, बट ये नॉन मॉड्यूलर है, और इसके अंदर जो एक प्रॉब्लम है वो ये है, इसके अंदर एक प्रॉब्लम है इस वाली पावर सप्लाई में, वो ये है कि इसके अंदर जो आपको केबल मिलते हैं गाइज, वो जो है थोड़ा सा सही नहीं मिलता है, तो उसके वजह से आप लोग देख सकते हो कि ब्रेडेड नहीं है केबल्स, तो केबल मैनेजमेंट में इतना अच्छा नहीं लगती है वो। आई विल नॉट बी गोइंग विद दिस। कॉर्सेयर की हम यहाँ पे ले सकते हैं, थर्मल टेक की ले सकते हैं, जो कि RGB पे मिल रही है हम लोगों को, तो बट मैंने कॉर्सेयर एंड कूलर मास्टर सुना है कि बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, दो आई एम यूजिंग पावर सप्लाई दैट इज़ फ्रॉम एंटेक। देखो आयरन ही देखो, मैं एंटेक यूज़ करता हूँ, तुम लोगों को कह रहा हूँ कि कॉर्सेयर खरीदो, बहुत सही। तो पावर सप्लाई में बिजली दिखाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि डंडा तो नीचे हो जाएगा, तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका। तो व्हाट आई थिंक इज दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट पावर सप्लाईज द मनी कैन बाय एट द मोमेंट। BS 650 वाट की पावर सप्लाई आई विल बी गोइंग विद इट। तो हमारे पास जो बजट बचा है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा बचा हुआ है, ठीक है। तो उस बजट में व्हाट वी नीड टू बाय एक्सेस इज, अगर बजट बच जाता है, इफ़ वी आर लेफ्ट विथ द मनी, देन वी विल गो विथ i9, ओके। i9 है हमारा बजट, अगर 1,20,000 में पैसे बच रहे होंगे तो i9 पे जाएंगे, ठीक है। अब अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए मॉनिटर 144 हर्ट्स, एंड दैट टू IPS। अब देखते हैं हम लोग कौन से ऑप्शन मिल सकते हैं यहाँ पे। एसर का हम लोग को मिल रहा है 144 हर्ट्स का गेमिंग मॉनिटर, 1 ms रिस्पॉन्स एट 12,400, and I don't think this monitor is going to be a monitor for good IPS panels. Is it an IPS panel monitor? No, this is a LCD panel. This is a LCD panel monitor, and this is wrong. But यहाँ पे जो MSI का ऑप्टिक्स है ना, वो थोड़ा सा ज़्यादा, मतलब अभी नया नया मॉनिटर आया है तो ये, और थोड़ा अच्छी परफॉर्मेंस वगैरह ये प्रोवाइड कर देता है आपको। एंटी फ्लिकर स्क्रीन भी मिलती है आपको इसमें, तो फ्लिकरिंग के भी इश्यू नहीं होंगे, जैसे कि आप लोग वेबकैम में फ्लिकर्स वगैरह देखते हो ना, वो नहीं होगा। एंड 24 इंच का मॉनिटर, ये 5 किलो का है, एंड डिस्प्ले टेक्नोलॉजी इज LCD, बट जो क्वालिटी ऑफ फ्रेम रेट्स एंड 1 ms का रिस्पॉन्स टाइम इसमें, और ऊपर से एक कर्व्ड मॉनिटर है तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस भी दे रहा है। बट यहाँ पे मैं मॉनिटर थोड़े से और स्कैमेज करूँगा। तो एसर की तरफ से भी हमने को मिल रहा है, और बेंक्यूज वही है, बहुत सारे मॉनिटर ऑप्शन है, बट अगर हम लोग यहाँ पे IPS में एसर नाइट्रो 30,000 का जा रहा है,
तो यहाँ पे इट इज़ गेटिंग रियली डिफ़िकल्ट। अमेज़न पे नहीं मिल रहा यार आईपीएस मॉनिटर, जो कि हम लोग जो है खरीद सकते हैं। तो द ऑप्शन दैट वी आर लेफ्ट विथ इज गोइंग विद द MSI ऑप्टिक्स ओनली, क्योंकि हमको दूसरा कोई मॉनिटर उसमें नहीं मिल रहा है, तो वी शुड बी गोइंग विद दिस वन। तो हम लोग का बजट जो पहुंच चुका है वो 1,05,045 है, और अपने पास बहुत ही लिमिटेड अमाउंट बचा हुआ है अपने कंप्यूटर में स्पेंड करने के लिए, मतलब अराउंड 15,000 या 14,500 एग्जैक्ट अगर लेना चाहो तो ले सकते हो। तो नाउ आई एम गोइंग टू शॉप फॉर अ कैबिनेट। अब कैबिनेट हम लोग लेंगे, यहाँ पे कैबिनेट फॉर पीसी डालेंगे, और यहाँ पे इतने अच्छे अच्छे कैबिनेट हैं। लाइक जब मैं ले रहा था तो इतने सेक्सी कैबिनेट्स नहीं आ रहे थे, एंड आई एम नॉट गेटिंग जेलस कि भाई आने चाहिए थे। द कैबिनेट दैट वी आर सीइंग इज वेरी स्मॉल, हमारा काम इसमें नहीं होने वाला, ठीक है। तो मेरे पास जो मैं कैबिनेट यूज़ कर रहा हूँ वो ये वाला है, और आई विल टेल यू गाइस, इसके बारे में मैंने वीडियो बना रखी है, आप लोग जाके देख सकते हो। इतना कोई अच्छा कैबिनेट नहीं है, बट आपका काम चल जाएगा इफ़ यू आर गोइंग फॉर अ बजट पीसी बिल्ड या मिड लेवल बिल्ड भी अगर आप कर रहे हो तो, ठीक है। तो ये वाला जो कैबिनेट है ये मेरे को थोड़ा सा सही लगता है, बट इससे भी अच्छे कैबिनेट अपने को मिल सकते हैं। एंड कूलर मास्टर बॉक्स पे भी अभी हम लोग जाके देखेंगे वहाँ पे। एंड ये कैबिनेट है जो कि मतलब एक कॉम्बो में आपको मिलता है, तो अगर आप इसको कॉम्बो में लेते हो तो 6,000 का कुछ आपको कॉम्बो पड़ेगा इसका, और आपको इसमें 650 वॉट की पावर सप्लाई भी मिल जाएगी, तो इसमें भी कोई इशू नहीं हो रहा है। एंड यहाँ पे अब आप लोग देख सकते हो कि इतने सारे कैबिनेट ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप लोग इनमें से कोई भी ऑप्शन ले सकते हो, कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हो। एंड द ऑप्शन दैट आई थिंक दैट आई विल बी गोइंग इज दिस वन ओनली, Antec DF500 RGB मिड टावर जो है, इसके साथ मैं जा सकता हूँ। इसके अंदर मेरे को फैंस वगैरह भी सब लगे हुए मिलेंगे, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बट एक कैबिनेट और है दैट इज Antec का NX200, ठीक है। Antec NX200 इज अ कैबिनेट, उसको भी हम लोग ले सकते हैं, बट वो मेरे हिसाब से अवेलेबल नहीं है इस टाइम, तो वो एक गड़बड़ हो जाएगा। तो हम लोग इस वाले कैबिनेट को भी अगर देखते हैं तो दिस इज अ गुड लुकिंग कैबिनेट। मेरा पर्सनल प्रेफरेंस ये है। डस्ट फिल्टर मिलेगा इसमें, 280 mm का लिक्विड रेडिएटर सपोर्ट है हमारे पास, ARGB LED फैंस हैं, टेम्पर्ड ग्लासेस हैं, एंड LED कंट्रोल बटन है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि 2 SSD यहाँ पे हैं, 2 SSD आप इधर लगा सकते हो, 2 SSD आप आगे लगा सकते हैं, मदरबोर्ड है, एंड एवरीथिंग इज क्वाइट सॉर्टेड ओवर देयर। एंड अच्छे खासे फैंस का सपोर्ट भी आपको मिल ही रहा है इसके अंदर, एंड एयर फ्लो की भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है मेरे हिसाब से। तो व्हाट आई थिंक इज कि आपको जो लेना चाहिए वो कैबिनेट यही वाला होना चाहिए। बट इसके अलावा भी आपको एक ये कूलर मास्टर का भी ऑप्शन है जिसमें, बट यहाँ पे एक इशू ये है कि आपको यहाँ पे PSU श्राउड नहीं मिलेगा। PSU श्राउड अगर आपको नहीं मिलेगा तो उससे प्रॉब्लम क्या होगी कि आपका केबल मैनेजमेंट में प्रॉब्लम आ जाएगी, तो एक वो चीज़ है जो कि आपको देखनी पड़ेगी। बट दिस इज वन ऑफ द गुड लुकिंग कैबिनेट्स आई कैन से। एंड इन माई ओपिनियन यार, अगर थोड़ा सा इसमें PSU श्राउड होता है जिसकी वजह से मैं राउटिंग ऑफ केबल थोड़ी आसान हो जाती, बट कोई बात नहीं, नहीं है तो। बट आई थिंक दैट आई विल बी गोइंग विद दिस कैबिनेट। सो यहाँ पे इस पे मेरा दिल नहीं आया, बट आई विल बी गोइंग विद दिस कैबिनेट। फाइनल हो गया 36,000, तो हमारे पास सिर्फ 11,000 बचे हैं, एंड इन दैट 11,000 व्हाट आई वांट मोर इज अ लिक्विड कूलर। तो लिक्विड कूलर डालते हैं, और जो सबसे सही मेरे को लगेगा, जो कि सबसे वन ऑफ द बेस्ट लगने वाला है, मैं उसी के कूलर लगाऊंगा यहाँ पे। तो गाइस, जो कूलर मेरे को थोड़ा सा बहुत ढूंढने के बाद मिला वो ये वाला कूलर है। तो दिस इज द कूलर दैट आई विल बी गोइंग विद। इसमें थोड़ा सा बजट की इशू नहीं होगा, और हमारा जो बजट है वो 1,17,000 हो गया है, 3,000 अभी बचे हैं। तो उस 3,000 में व्हाट एल्स वी नीड टू गेट इज माउस एंड अ गेमिंग कीबोर्ड। तो यहाँ पे मैकेनिकल कीबोर्ड की जो बात है, मैकेनिकल कीबोर्ड एंड माउस, तो अपने को सेटल करना पड़ेगा थोड़ा सा एंट्री लेवल वाले कीबोर्ड्स पे, जो कि एंड ई स्पोर्ट्स का MK1000 आई गेस इज वन ऑफ द बेटर प्राइजेस जिसको आपको लेना चाहिए फॉर यू नो इफ यू वांट अ मैकेनिकल कीबोर्ड। एंड कॉस्मिक बाइट का GBCK भी अवेलेबल है, एंड दिस इज वन ऑफ द गुड एंड बेटर कीबोर्ड्स दैट आर अवेलेबल। तो आप लोग कॉस्मिक बाइट वाले कीबोर्ड के साथ सकते हो, क्योंकि इसके अंदर ब्लू स्विचेस हैं। बट यहाँ पे एंड स्पोर्ट्स ले रहा था, बट आई वेंट विद द कॉस्मिक बाइट कीबोर्ड। देखो, कीबोर्ड से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत करना, बहुत ही एंट्री लेवल का मैकेनिकल कीबोर्ड है विद ब्लू स्विचेस, तो आपको परफॉर्मेंस ठीक देगा, ठीक है। वो मेम्ब्रेन कीबोर्ड में आपको खट खट करके वो दर्द नहीं महसूस होने वाला है इसमें, ठीक है।
So the next thing that we need right now is about a mouse, and Logitech G402 is one of the good mouse that the money can buy at the moment. हमारे पास 2000 बचे हैं, तो the thing is कि हम लोग exact इसको खरीद सकते हैं। एंड वॉइला 1,20,000 का हमारा बजट था और 1,21,100 हमने खर्च किए हैं। 1,100 के शगुन हिसाब से बड़ा है हमारा। तो एक बार कंफर्म कर लेते हैं कि लॉजिटेक G402 हाइपरन पूरी हमारे पास एक बढ़िया माउस है। कॉस्मिक बाइट का हम लोग मैकेनिकल कीबोर्ड ले रहे हैं। कूलर मास्टर ML240 LRGB कूलर है हमारे पास। एंटेक्स NX ट्रिलियन मिड टावर कैबिनेट है हमारे पास, ठीक है, विद ARGB कंट्रोल बटन्स हैं, जिसमें एक फ़ैन मिलेगा आपको फ्रंट में और एक फ़ैन रेगुलर जो कि पीछे से प्री इंस्टॉल मिलेगा। 2 फ़ैन आपको इसके अंदर मिल जाएंगे और 2 फ़ैन आपको इसमें मिलेंगे, तो कूलिंग आपकी एयर फ्लो बढ़िया बन जाएगा। 17,500 का हमारे पास MSI का ऑप्टिक्स मैग है, जो कि 24 इंच का 1920x1080p का मॉनिटर है। 144 हर्ट्ज वन में रिस्पॉन्स, एंटी ग्लेयर पैनल, एडजस्टेबल स्टैंड, ब्ला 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 ब्ला। 650 वॉट का पावर सप्लाई। ओवरक्लॉकिंग भी तो करोगे ना भाई, तो ओवरक्लॉकिंग में थोड़ा सा आपको इसमें बेटर इफेक्ट मिल जाएंगे। एंड कोर्सेयर की 16 GB की रैम है हमारे पास। MSI का Z390 चिपसेट का मदरबोर्ड है, एंड वी आर हैविंग अ बीस्ट i9 9700K। तो आप लोग 1,21,100 में इस पीसी को खरीद सकते हो। तो यही थी जो वीडियो थी गाइज। एंड इफ़ यू गाइज आर इंटरेस्टेड कि मैं ऐसे कंटेंट इतने लॉन्ग वीडियोस और सर्च करते हुए वीडियोस बनाऊं आगे भी आप लोगों के लिए, कि या फिर आप लोग चाहते हो कि मैं वो जो नॉर्मल से पार्ट्स ही बताऊं मैं आपको वीडियो में, या बिल्ड करके दिखाऊं कोई पीसी, तो मैं ज़रूर बनाऊंगा वैसी वीडियो। तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि किस तरीके की वीडियो आपको चाहिए। ऐसी वाली वीडियो थोड़ी सही लगेगी क्योंकि इंटरैक्टिव सेशंस तो काफ़ी सारे मैं प्लस एंड माइनस पॉइंट भी मैंने बता दिए कि क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है। तो विद दैट आई वुड जस्ट लाइक टू रैप थिंग्स अप फॉर नाउ। अगर ये वीडियो किसी भी तरीके से आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना यार, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। लाल वाला बटन नीचे फ्री ऑफ कॉस्ट है यार, कोई पैसे नहीं दे रहे हैं, बट जिसको तुम दबा दोगे तो उसकी लाइफ और उसका करियर बदल जाता है, जो चीज़ मैं कर रहा हूँ। तो टिल वी मीट अगेन, टाटा, बाय बाय एंड सायोनारा, एंड हैप्पी अल्टीमेट पीसी बिल्ड इन द फ्यूचर, जब लॉकडाउन खत्म हो जाए। और अगर आ भी रहा हो और आप लोग इतना दम रखते हो कि मंगा लो, तो मंगाओ और बनाओ और गेम करो, मौज करो। तो